इस लड़की की पालतू बत्तख ने अपना पहला अंडा दिया, लेकिन उसका खोल बहुत पतला था और गलती से टूट गया। लड़की को लगा कि माँ बत्तख उदास हो सकती है, इसलिए उसने अंडे के अंदर का हिस्सा सावधानी से एक सांचे में डाल दिया ताकि वह बिना खोल के भी सही से विकसित हो सके। अंडे को बैक्टीरिया से बचाने के लिए वह रोज उसमें हल्का कीटाणुनाशक दवा डालती और जरूरी पोषक तत्व भी मिलाती। हर बार यह प्रक्रिया करने के बाद वह अंडे को प्लास्टिक रैप से ढक देती ताकि यह सुरक्षित रहे। कुछ दिनों बाद उसे अंडे में बदलाव दिखने लगे। 15वें दिन तक अंडे का सफेद हिस्सा पूरी तरह से अवशोषित हो गया और छोटे छोटे नरम पंख उगने लगे। 20वें दिन अंडे के लिए सबसे जरूरी था, क्योंकि अब बच्चा बाहर आने के लिए तैयार था। लड़की उत्सुकता से देख रही थी